एक गांव के घर में एक चालाक चूहा रहता था। घर की बिल्ली रोज उसे पकड़ने की कोशिश करती, लेकिन चूहा बहुत होशियार था। एक दिन बिल्ली ने सोचा, अगर मैं यूं ही भागती फिरती रहूंगी तो कभी चूहे को पकड़ नहीं पाऊंगी। मुझे कोई चाल चलनी होगी। बिल्ली ने रस्सी से अपनी गर्दन में घंटी बांध ली और बोली, अब जब भी मैं चलूंगी ये घंटी बजेगी। चूहा घंटी की आवाज सुनकर डर जाएगा और भाग नहीं पाएगा। लेकिन हुआ इसका उल्टा। अब चूहा दूर से ही घंटी की आवाज सुन लेता और आराम से अपने बिल में छुप जाता। चूहा हंसकर बोला, धन्यवाद बिल्ली माँ,